स्टार्ट किया था मैंने वीडियो बनाने के लिए कैमरा लिया था, वो पॉइंट एंड शूट नहीं आता निकॉन का, वो इतना गंदा कैमरा होता है सेल कैमरा। उसके बाद पता लगा फोन से खींच लेते हैं, तो वो वीडियो बनाने के लिए था निकॉन। इंट्रो नहीं सुने। और वो सबसे अच्छा तुम लोगों को या तो इस जगह से मिलेगा सीढ़ी से, किसी भी सीढ़ी पे जा सकते हो। बट जो है कहा जाता है कि जिसने बनवाया था उसने ही वॉज नॉट टेकिंग केयर ऑफ हिज पेरेंट्स एंड ऑल दैट। फिर उसके बाद फिर वो मंदिर में कभी प्राण प्रतिष्ठान नहीं हो पाया। प्राण प्रतिष्ठान का मतलब ये होता है कि मूर्ति लाई जाती है और उसमें एक प्राण डाला जाता है कि वो जीवित माना जाता है। अंदर 5 नदियां आके यहाँ मिलती हैं। पंचगंगा के बारे में We have been it actually. और आपका वो सब कुछ देखा ही ना हो। आईविन अवार्ड वाले का पता ही नहीं। आईविन अवार्ड पे यार 800 ये हुए हैं। पैसा दे दिए। हां अरे पैर से लग रहा था मैंने ऐसे बोल दिया। देखे थे आ रहे भाई आ रहे।
बेस्ट